धारा 370 उच्छेद को बिजु जनता दल समर्थन करिछि। राज्यसभा रे बीजेडी संसदीय दल नेता प्रसन्न आचार्य मत रखी 370 धारा उच्छेद को बिजु जनता दल समर्थन करुवा कहिथिले। आज पदक्षेप पर सारा देश समान होईगला। जम्मू काश्मीर आज भारतर अविच्छेद्य अंग बनिला बोली से कहिसेंति। आमे आंचलिक दल होइथिले भी देश आम पई गुरुत्वपूर्ण। आमे से दिन बेसी खुशी हेबु जो दिन पीओके भी मिसी जिवो। या सहित पीडीपी सांसदक द्वारा संविधान चिरिबा को से विरोध करथिले। मुझे लगता है आज सही अर्थ में जम्मू और कश्मीर भारत का हिस्सा बना, आज बना। हम हमेशा कहते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर इज इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया। वाज इट रियली इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया? इस देश का संविधान वहां लागू नहीं हो पाएगा। एक भारत का नागरिक वहां जमीन नहीं खरीद कर पाएगा। और हम कहते हैं कि जम्मू और कश्मीर हिंदुस्तान का अभिन्न अंग है। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं माननीय गृह मंत्री को कि आज सही अर्थ में इन रियल सेंस ऑफ द टर्म जम्मू एंड कश्मीर बिकेम इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया टुडे ओनली। मुझे तो खुशी होगा उस दिन और पूरा हिंदुस्तान बधाई देगा इस सरकार को जिस दिन पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर का हिस्सा बन जाएगा। सबले केंद्र सरकार के ऐतिहासिक निष्पत्ति को समर्थन जनाइछंती अन्य जातीय और आंचलिक दल। दिल्ली मुख्यमंत्री तथा आप मुख्य अरविंद केजरीवाल काश्मीर में शांति प्रतिष्ठा सहित उन्नति आनिबा दिगरे सहाय हेबो बोली से कहिसंती। सेबले एनडीए सहयोगी शिवसेना, एआईडीएमके, वाईएसआर कांग्रेस, बीएसपी प्रभृति केंद्र सरकार को ए निष्पत्ति को समर्थन जनाइछंती। तेबे यहाकू एनडीए रा अंशीदार जेडीयू विरोध करिछि। या सहित डीएमके, एनसीपी भी ए निष्पत्ति को विरोध करिछंती। ये जो व्यवस्था बनाई गई है मैं मानता हूं कि देश के लिए जरूरी थी, जरूरी है। और पहले तो ये महत्वपूर्ण कदम जो अपनी सरकार ने उठाया है तो मैं पूरे दिल से उनका अभिनंदन करता हूं। और यही आशा है कि अब आने वाले दिनों में अपने देश के साथ खिलवाड़ करने की कोई हिम्मत नहीं करेगा। कश्मीर कोई अलग हिस्सा नहीं था, पहले भी नहीं था, आज भी नहीं है और कल भी नहीं रहेगा। वो अपने देश का एक हिस्सा है और हमेशा के लिए वो देश का ही बना रहेगा। हमारी पार्टी आज लोकसभा में, राज्यसभा में पेश किए गए इस बिल को समर्थन नहीं देती है। हम इससे अपनी अलग राय रखते हैं। हमारा मानना है कि आर्टिकल 370 को बनाए रखना चाहिए। इस तरह की कोई व्यवस्था अभी पैदा नहीं हुई है, ये काल्पनिक सवाल है। ये सही है कि आर्टिकल 370 पर समाजवादियों की और भारतीय जनसंघ के नेताओं की अलग राय रहती थी, लेकिन फिर भी वो कई सवालों को मिलकर के साथ काम करते। To take certain decisions, but in such situation, when the Kashmir is a very sensitive state, those who are trying their level best for their entire life to protect India's interest in Valley and coming from Valley, unfortunately, Government of India has bypassed them, those who associated and always supported association with India.